उठा उठा कर बना जाता हूँ। मेरी आत्मा की जो आवाज आती है, वही शब्द इस तरह से बना जाता हूँ। कहीं देख कर नहीं, कुछ समझ कर नहीं, बस जो आत्मा में आए वही बात कह जाता हूँ। मेरे शाम के लिए, मेरे खाटू श्याम बाबा के लिए उनके चरणों में कुछ इस तरह से शब्द अपने पेश कर जाता हूँ।